नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सेफेस्ट कफ सिरप इन प्रेगनेंसी के बारे में। देखिए, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में किसी प्रकार का मेडिसिन या फिर सिरप को यूज़ तो नहीं किया जाता है प्रेग्नेंट लेडीज़ में, लेकिन अब जब कफ हो ही रहा है तो उससे निदान पाने के लिए कुछ उपाय हम लोग करते हैं। जैसे बहुत सारा मेडिसिन के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बताएंगे आपको लोजेशंस के बारे में, बताएंगे कफ सिरप के बारे में आपको डिस्कस करेंगे कि आखिर कौन सा कफ सिरप होता है, कौन सा कॉम्पोजिशन होता है, उसको लेना चाहिए और कौन से कॉम्पोजिशन को नहीं यूज़ करना चाहिए, वो बहुत ही हार्मफुल हो सकता है। इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वैसे देखिए, पहले 3 मंथ तो किसी भी प्रकार का किसी भी मेडिसिन को नहीं यूज़ किया जाता है, लेकिन क्या कारण है कि उस फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो बेबी का डेवलपमेंट होता है वो बहुत ही क्रूशियल होता है और उस समय नहीं यूज़ करना चाहिए किसी भी मेडिसिन को। अब आपके मन में होगा कि आखिर इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, तो उस समय आप घरेलू उपाय कर सकते हैं, जैसे होम रेमेडीज़ हैं उसका यूज़ करके ठीक कर सकते हैं। पहला जो होता है कि आप खूब सारे तरल पदार्थ को पिएं, ये एक कारण है पहला। दूसरा है यूज़ ह्यूमिडिफायर जिसे बोलते हैं, तो उसका यूज़ कर सकते हैं। ह्यूमिडिफायर मतलब कि जो भाप वगैरह होता है या फिर गर्म भाप होता है उसको आप ले सकते हैं। टी वगैरह पी सकते हैं, नींबू होता है उसका यूज़ कर सकते हैं, गर्म पानी में शहद को डाल के पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं। ये सभी चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं होम ट्रीटमेंट में। और अगला जो है, खराश को दूर करने के लिए आप गर्म पानी में नमक डाल के भी पी सकते हैं, गरारा कर सकते हैं, तो उससे निदान पाया जा सकता है। और भी एक है जो कि सलाइन ड्रॉप होता है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये सेफेस्ट माना जाता है, तो ये नेचुरल चीज़ है और ये घर पे भी यूज़ किया जा सकता है। और अगला जो है, कार्बोल प्लस एक टैबलेट आता है, टैबलेट नहीं, छोटा सा एक पिल्स आता है, तो उसको भी यूज़ किया जा सकता है, जिसका कॉम्पोजिशन का बात करें तो कैम्फोर मिला होता है इसमें और क्लोरोथाइमोल मिला होता है, यूकैलिप्टोल मिला होता है और उसके बाद मेथनॉल मिला होता है। ये सभी मिलके ये बना होता है। इसको गर्म पानी में डाला जाता है और गर्म पानी में डाल के और उसका भाप को जो है वो मुंह के अंदर, नाक के अंदर लिया जाता है, तो उससे ठीक हो जाता है। और दूसरा एक है लोजेंजेस भी है, इसका भी यूज़ किया जाता है, तो इस टॉफ़ी का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये भी है, हनीटस के नाम से अवेलेबल होता है, तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और इसका यूज़ करके ठीक किया जा सकता है। लेकिन अगर इन सभी चीज़ों से राहत नहीं मिल रहा है, तब आप कुछ अलग तरह का ट्रीटमेंट यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें क्या होता है कि पहला तो है ड्राई कफ है कि आपको वेट कफ है, 2 प्रकार का होता है। एक ड्राई कफ होता है, दूसरा वेट कफ होता है। तो ड्राई कफ में आप इसका यूज़ कर सकते हैं हनीटस का। ये हनीटस डाबर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। और दूसरा है कॉफलेट के नाम से अवेलेबल होता है, इसका भी यूज़ किया जा सकता है। अब इसका डोजेस का बात करें तो 5 to 10 ml इसका यूज़ किया जाता है और ये खाना खाने के बाद 3 से 5 दिन तक यूज़ किया जाए तो इससे ठीक हो जाता है। और दूसरा जो है, अगर वेट कफ है तो इसमें यूज़ किया जाता है, इसी कंपनी का है, कॉफलेट EX मिला होता है, EX लगा होता है, उसी को यूज़ किया जाता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं EX लगा हुआ है, तो इसका यूज़ किया जाता है। ये दोनों अलग अलग है, ऐसा नहीं है कि दोनों एक ही है, थोड़ा सा इसमें ज़्यादा एडवांटेज मिला हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, कैफलेट X के नाम से, EX के नाम से अवेलेबल होता है। इसका अगर इसका डोज का बात करें तो ये भी 5 to 10 ml यूज़ किया जाता है खाना खाने के बाद। 3 से 5 दिनों में ये ठीक हो जाता है। लेकिन अब ये जो है, ये सभी आयुर्वेदिक हैं, मतलब कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, नहीं देखा गया है जनरली। लेकिन अगर आपको लगता है कि इससे भी राहत नहीं मिल रहा है, तो आप यहाँ एलोपैथ में भी जा सकते हैं, आयुर्वेद से डायरेक्ट एलोपैथ में आ सकते हैं। एलोपैथ में क्या क्या है, तो यहाँ पे देख रहे हैं, वेट कफ के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे 2 कॉम्पोजिशन होता है, उसके मेडिसिन को या फिर उसके सिरप को यूज़ किया जा सकता है। जैसे क्लोरफेनरामाइन के नाम से अवेलेबल होता है, क्लोरफेनरामाइन मेलेट के नाम से अवेलेबल होता है, और दूसरा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन के नाम से अवेलेबल होता है। ये दोनों कॉम्पोजिशन जिस भी सिरप में अवेलेबल हो तो उसको यूज़ करके आप कफ को दूर कर सकते हैं। अभी इसमें ये जो आप देख रहे हैं, इसका यूज़ किया जाता है। और उसके बाद फिर यहाँ पे बेनाड्रिल के नाम से भी अवेलेबल होता है, इसका भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे बेनाड्रिल में जो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन ही मिला होता है, तो इसका यूज़ करके आप कफ को ठीक कर सकते हैं, उससे रिलीफ पा सकते हैं। और ये जो है, ये दोनों कंसीडर किया जाता है, बताया जाता है कि ये प्रेगनेंसी के लिए फर्स्ट ट्राइमेस्टर में सेफ़ है, ऐसा कुछ कहते हैं इसको, तो ऐसा इसका यूज़ कर सकते हैं। और भी अल्टरनेटिव में इसके बहुत सारे सिरप हैं, जैसे रिस्पायरा डी है, उसके बाद एम्ब्रोडिल डी है, उसके बाद फिर वैसोकोडाइन है, इसका भी यूज़ किया जाता है। ग्रेलेंटस DX है, इसका भी यूज़ किया जाता है। और ये ऑल सिरप जो है, इसमें मिला हुआ है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और क्लोरफेनरामाइन इसमें मिला हुआ है, इन सभी सिरप में।
तो इसका यूज़ क्या है, ये सभी एलोपैथ है और इसके अलग अलग साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पे बात करें तो ग्रिलिंटस बहुत सारा होता है, जैसे यहाँ पे देखिए ये ग्रिलिंटस है, तो इसका बहुत सारा कंपोजिशन होता है। अब वो कौन कौन सा है, जैसे यहाँ पे और अलग अलग प्रकार का होता है, तो देखिए ग्रिलिंटस CD के नाम से भी अवेलेबल होता है मार्केट में, ग्रिलिंटस BM के नाम से भी अवेलेबल होता है मार्केट में, ग्रिलिंटस LS के नाम से भी अवेलेबल होता है मार्केट में। लेकिन हमें जो यूज़ करना होता है वो ग्रिलिंटस DX का जो वेरिएंट है, इसको यूज़ किया जाता है। ये ग्रीन कलर में अवेलेबल होता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो इसका यूज़ किया जाता है। इसका कंपोजिशन का बात करें तो वही है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है और इसमें क्लोरफेनरामाइन मिला होता है, तो इसका यूज़ किया जाता है। अब अगला जो है किसको नहीं लेना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे अवॉइड करना चाहिए जिसमें फिनाइलफेरिन मिला होता है। अब देखिए हम डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन मिला हुआ है, उसमें क्लोरफेनरामाइन भी मिला हुआ है, लेकिन उसमें फिनाइलफेरिन मिला हुआ है, तो उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। उससे प्रेग्नेंट लेडीज़ में ये प्रॉब्लम हो सकता है। अब ये प्रॉब्लम क्या होता है, तो देखिए जब ये फिनाइलफेरिन का यूज़ करते हैं तो इसमें डिक्रीजेज ऑफ ब्लड, जो फीटस का ब्लड है वो डिक्रीज़ करने लगता है। ये सभी समस्याएं हो सकती हैं इसका यूज़, और इसको यूज़ ही नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर भी इसे सजेस्ट करते हैं कि ना ही यूज़ करें तो बढ़िया होगा। तो ऐसा कुछ होता है। अब हम आपको बताते हैं कि आखिर जो क्लोरफेनरामाइन है या फिर डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है और इससे क्या प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए ड्रॉसनेस जैसी समस्याएं हो सकती हैं, नींद आ सकता है, ये हो सकता है, डाइजीनेस हो सकता है, चक्कर आ सकता है, या फिर नर्वसनेस जैसी समस्याएं हो सकती हैं। तो ये सभी समस्याएं हो सकती हैं ये क्लोरफेनरामाइन का यूज़ करने से, क्लोरफेनरामाइन मेलेट के नाम से जो अवेलेबल होता है उसका यूज़ करने से। तो यहाँ पे देख रहे हैं क्लोरफेनरामाइन, ये जो है ये वाला, इसका यूज़ करने से ये प्रॉब्लम होता है। ये साइड इफ़ेक्ट है, हर मेडिसिन का, हर सिरप का, हर दवाई का कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट होता ही है, तो ये सभी साइड इफ़ेक्ट हैं। और जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है इसका भी साइड इफ़ेक्ट है, जैसे ड्रॉसीनेस हो सकता है, डाइजीनेस हो सकता है, नर्वसनेस हो सकता है, ये सभी समस्याएं हो सकती है। ये वैसे दोनों का कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, ऐसा कुछ है। और आपको समझ में आया होगा कि आखिर प्रेग्नेंट लेडीज़ में कौन कौन सा सिरप को यूज़ करना चाहिए। अगर सबसे पहले तो हमें नेचुरल चीज़ों को यूज़ करना चाहिए, उसके बाद फिर आना चाहिए हमें आयुर्वेदिक पे, उसके बाद फिर अगर इन सभी चीज़ों से नहीं संभल रहा तब आप एलोपैथ पे आ सकते हैं। और ये सभी अगर आपको पता है तभी, क्योंकि ये वीडियो जो है ये सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से बनाया जाता है, या फिर जो मेडिकल स्टूडेंट हैं या फिर प्रैक्टिशनर डॉक्टर है तो उनके लिए ये बनाया जाता है। वैसे अगर नॉन प्रैक्टिशनर आप एक महिला या पुरुष हैं तो आप अपने से इसको लेने का प्रयास ना करें, ये मेडिसिन आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो धन्यवाद। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आया होगा कि कौन सा मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए, कौन सा मेडिसिन को यूज़ नहीं करना चाहिए। ये बात कर रहे थे हम सेफेस्ट कफ सिरप इन प्रेगनेंसी, मतलब कि प्रेगनेंसी में कौन सा कफ सिरप है जो सेफ़ होता है। तो धन्यवाद, मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर आपको PDF लेना हो तो हमारे नीचे दिया नंबर है, उस पर व्हाट्सअप कीजिएगा। तो हमारे जितने भी यूट्यूब चैनल पे जितने भी वीडियोज़ हैं उसका PDF अवेलेबल है टेलीग्राम पे, तो आप व्हाट्सअप कीजिएगा और लिखिएगा कि हाय आई वांट टू ज्वाइन दिस ग्रुप, तो हम आपको व्हाट्सएप पे लिंक भेजेंगे और आपको बताएंगे कि कैसा PDF होता है और कैसे आप PDF को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और उसके लिए आपको कुछ पेमेंट भी करना पड़ता है, 499 का पेमेंट करके आपको ये PDF मिल सकता है। तो धन्यवाद, जय हिंद।